वक्त मिले तो बात कर लिया करो। मौत का सीजन चल रहा है, पता नहीं कब क्या हो जाए। जिंदगी में एक चीज़ कभी डिलीट नहीं हो सकती और वो है किसी की यादें। आज परछाई से पूछ ही लिया, क्यों चलती है वो मेरे साथ। उसने भी हंसकर जवाब दिया, और कौन है तेरे साथ। कर लिया करो ना अपने सारे काम, मुझसे बात करने से पहले। यूं हर मैसेज के बाद इंतज़ार करवाना अच्छी बात नहीं है।